बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, बाबर आजम की एक वीडियो सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा वायरल है, जिसमें वो अपने दोस्तों और भाई के साथ नथिया गली में मौजूद हैं और इंजॉय कर रहे हैं। दोस्तों, जैसा कि आप जानते ही हैं, आजकल काफ़ी अच्छा मौसम है और बारिशें वगैरह भी हो रही हैं। तो इसी को देखते हुए बाबर आजम अपने दोस्तों और भाई के साथ नथिया गली में मौजूद थे कि वहाँ पे बाबर आजम के फैंस ने उनको घेर लिया। बाबर आजम जब गपशप अपने दोस्तों के साथ लगा रहे थे तो उनके फैंस भी उनके पास आ गए। कुछ फैंस को तो बाबर आजम उठकर जवाब भी देते रहे। बाबर आजम के लिए दोस्तों एक लाइक तो बनता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।